Hi, this is Bhuvan Bam. Hi, this is Devin Bojani. Hi, this is Prathamesh Paras. Hi, this is Shriya Pilgaonkar. And catch the team, all of us, on midday.com. Catch us there on midday.com, huh? Yes. Catch us. He said it okay. Right. Sorry, I'm tired. Don't drop, huh? Catch. So hi, and joining us on midday.com, we have the team of Taza Khabar set to deliver some very Taza Khabar in the new year. Yes. That's Bhuvan Bam, Shriya Pilgaonkar, Devin Bhojani and Prathamesh Paro. So first question is, how are you guys doing? The show is nearing release, so what's the mood like? Yeah, we are excited. A little nervous, main to hoon thoda sa. Pata nahin, wo jo hota hai na ki it's like a baby project. Haan. तो जब वो आता है तो आपको एक तो पोजेसिव हूँ मैं कि अब तक मैं ही देख रहा हूँ, मैं जनता को कैसे दिखा दूँ ये, अभी मैं रेडी नहीं हूँ शायद, बट हाँ इवेंचुअली 6 जनवरी को जनता का हो जाएगा शो ये, तो हाँ वही जिटर्स हैं. स्पेशली श्रिया, यू आर प्लेइंग अ चैलेंजिंग रोल अ सेक्स वर्कर, सो इट हैज टू बी सेंसिटिवली पोर्ट्रेड एज वेल एज यू नो ऑफ कोर्स यू हैव टू गेट इट राइट. सो what was that like? I think more than right or wrong, for me it was important to understand the character of Madhu. Yeah. And in the show we don't really see her life in the brothel as much as understand her as a person. Huh. And I really enjoyed it because the look is very different from me, or even as a character it's extremely different from what I've played before. And it's fun because you see her as someone who respects herself, who loves herself, who still has dreams and ambitions. She's not burdened by the difficulties in life. So she's a character who gives hope to even the other characters. And she has a really wonderful relationship with Vasya. So I'm really thrilled that I'm starting 2023 with Taza Khabar. So most of us have grown up on your iconic roles. And what do we expect here? Okay, thank you so much for the compliment. And I've been trying to do different kind of roles always, be it films or TV serials. And I was looking forward to I wanted to explore OTT platform, and then Taza Khabar came, and I thought ki this is the right platform perhaps, and right series to get into OTT zone. With this kind of concept and nuanced characterizations, and the whole team, the way it is written by Abbas Bhai and Hussain Bhai, and the way it is executed, and co-stars and production value in every which way, and mainly my character Mehboob Bhai. This kind of character I have never played before. Of course, it has got lot of layers to it. And look-wise also, he's with a French beard, without mustache, and red-brown hair, and different kind of very warm, very large-hearted person, and God-loving. And he is most affectionate to his teenage daughter. And his best friend is Vasant Gowde. So he goes through a roller coaster ride with lot of emotions and friendship and betrayal and dilemma of various kinds and this and that. So I thoroughly enjoyed the part. And Prathamesh, aapke kaafi Marathi releases bhi aaye hain ye saal, and now of course Taza Khabar. So please tell us about your character. Bahut zyada excitement hai kyunki wo Jan mein bhi aa rahi hai, kyunki mere pichle do film mein jo hit hai pehli meri wo Jan mein aayi thi first week mein, aur Taza Khabar bhi aa rahi hai. So OTT pe pehli baar main kar raha hu aur Jan mein aa rahi hai, to वो कनेक्शन भी बहुत अच्छा है. लकी चाम यस. तो मुझे एक्चुअली एक प्रेशर भी है कि भाई राइटिंग में इतना अच्छा कैरेक्टर लिखा गया है, अब एडिट होने के बाद बहुत लोग तारीफ भी कर रहे हैं कि पीटर बहुत अच्छा हुआ है, बहुत अच्छा हुआ है. तो अभी मैं चाहता हूँ कि ऑडियंस भी देखे 6 जैन से, और ऑडियंस का भी रिएक्शन आए और उतना ही प्यार करे. और अगर अच्छा नहीं लगा तो भी बताना DM करके कि अच्छा नहीं लगा, ये अच्छा नहीं लगा, वो अच्छा लगा. एंड काफ़ी सारे OTT डेब्यूज भी हो रहे हैं, ऑफ कोर्स भुवन, यू एंड बोथ ऑफ यू एज वेल. तो व्हाट इज द एक्साइटमेंट राइट देयर? Shriya, of course, has done OTT. Hotstar debut. Hotstar series debut. So there are yes. 4 this debuts. This is hot now. Peter, ऐसे गंदे jokes मारता है. ठीक है. I think personally it means a lot. I'll be not justifying it अगर मैं इसको शब्दों में बोल दूँ. I can't mince कि how I really feel. But I think yes, it's a surreal feeling to see this board here, right here. क्योंकि ये ऑन पेपर था अभी 2 साल पहले तक, सिर्फ दिमाग में था. हाँ. तो उसके बाद उसका ड्राफ्ट लिखा गया, फिर उसको बनाया गया, फिर उसको एडिट करके अब फाइनली आ जाएगा जनता के सामने. मैं एक्चुअली एक्साइटेड इस बात के हूँ कि ये चीज़ हाउसफुल कैसी होगी, क्योंकि मैंने फिल्मों में और प्लेज में काम किया है ना, तो ऑडियंस को देख के अपने को लगता है कि ये हाउसफुल होगी. हाँ. तो ताज़ा खबर कैसे हाउसफुल होगी ये मुझे देखना है नए से. हाँ. तो ये चीज़ भी
नहीं वो पता चल जाएगा। हाँ मतलब वो पता चलेगी, ऑब्वियसली होगी, लेकिन कैसी होगी वो मुझे देखना है। ट्रेलर को इतना जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला है, इतना जबरदस्त मिला है कि कभी सोचा नहीं था। ऑफ कोर्स मन ही मन ऐसा था कि ये बहुत अच्छा जाएगा, प्लस भुवन बाम है जिसके मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं, और आई एम रियली एक्चुअली आई मीन इट बाय बीइंग एक्साइटेड टू प्ले दिस रोल एंड टू बी एसोसिएटेड विद दिस शो। ऑफ कोर्स ऑडियंस के एक्सपेक्टेशंस कुछ ज़्यादा ही हो गए हैं आफ्टर द ट्रेलर, पर फिर भी पर्सनली मुझे लगता है कि शो जिस तरह का बना है तो हमें डरने की जरूरत नहीं है, वी विल लिव अप टू द एक्सपेक्टेशंस। Of course, that we are sure of, and it is also Mumbai story. So, what are each of your most precious memories of the city? Precious memory of the city is like a callback. 2011 mein I had come here for a cousin's wedding. 2011 mein. And cut to 11 years later, we shot a song together on the same spot. Wow. Okay. Yeah. सो इट्स लाइक अ कॉल बैक फॉर मी। ये मैं इसके लिए हमेशा मरते दम तक मुंबई को इसी के लिए जानूंगा कि इस शहर ने ये दिया है मुझे, इस शहर ने मुझे ये लोग दिए हैं, और इनके ज़रिए मैं मुंबई को और बेहतर पहचान पाया हूँ, क्योंकि मैं दिल्ली से आता हूँ। जब मैं मुंबई पहली बार आया था तो जितना मैंने फिल्मों में देखा था मुंबई उतना ही पता था मुझे, पर इन लोगों के साथ रह के, इनकी बातें सुन के, इनके खुद के एक्सपीरियंस देख के, मैं थोड़ा बहुत शूट के टाइम वो जीने की कोशिश। That's lovely. Yeah. And Shriya, you are born and brought up here. Yes. So. I mean, Mumbai is just full of stories, every nook and corner. Mm. And what's great is like in Taza Khabar, these different people from different walks of life can hang out together. Yeah. So there is always a common thread. And for me, experiencing Mumbai was extremely different when I studied at St. Xavier's College. Wo 5 saal mein train mein latak latak ke gayi hu, and the stories and the friendships and just everything, the life lessons that you've learned traveling like that is something that nothing can teach you. So for me, those 5 years are when I felt like you experience Mumbai, because Mumbai aap gaadi mein baith ke experience nahi karte, aapko chalna hai, baatein karni hai, observe karna hai. I am also born and brought up in Mumbai, though I am a Gujarati. Aur of course zyadatar actors ka sapna hota hai ki life mein ek baar Oscar award jeetna hai, aur mera sapna bhi aisa hi hai ki life mein ek baar Oscar award jeetna hai, हॉलीवुड की फिल्में करनी है, दिस एंड दैट, ऐसे सपने देखने में क्या अर्ज है, ओके पर फिर भी साथ में जब भी मैं ये सपना देखता हूँ, साथ में चाहे कितना भी बड़ा हॉलीवुड स्टार क्यों ना हो जाए, तो मुंबई को मत छोड़ना। सो क्योंकि मुंबई मेरी जान है, मैं भले शूटिंग करके आऊँगा एलए या वेरेवर, पर फिर आऊँगा तो घर ही अपने मुंबई में। मुंबई एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है कि मुंबई में अलग अलग प्रकार के लोग रहते हैं। एक तो मैं जब चाल में रहता था तब हमारे पास सिर्फ 2 घंटा पानी आता था, उसमें से 15-20 मिनट हम लोग के घर के लिए था, मतलब हम लोग के चावल के लिए 2 घंटा पानी, उसमें से आधा घंटा हम लोग के लिए। तो अभी मैंने 1 BHK ले लिया है, 24 घंटा पानी आता है। तो वो जर्नी भी लोगों को ऐसी लगती है कि अभी ये क्या है जर्नी, लेकिन ये जर्नी मेरे लिए बहुत बड़ी है कि 15-20 मिनट पानी आना और कट टू हमारे घर पे यार 24 घंटे पानी आ रहा है। हाँ। तो ये भी छोटे छोटे जो सपने होते हैं ना मुंबई में, मतलब मेरे, मैं बहुत सारी फिल्में करता हूँ, बहुत सारे काम करता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है ये मेरे मम्मी पापा से सीखा हुआ है, कि मेरे पापा अभी भी ऑफिस बॉय का काम कर दे, लोगों को चाय दे के जाना या ऑफिस में जाके चाय देना, ये सब काम कर दे, क्यों, उनको अच्छा लगता है। उनको घर पे बैठ के बोर होता है, उनको आज बुखार था वो फिर भी काम पे गए क्योंकि मुझे बोर हो रहा है। तो ये चीज़ मुंबई बहुत अच्छा, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे घर से मुझे मिली है कि काम करते रहना है और काम छोड़ना नहीं है, तो मुंबई का ये चीज़ मुझे अच्छा लगता है। एंड ऑल्सो सिंस वी आर अप्रोचिंग द न्यू ईयर, तो व्हाट इज द ताज़ा खबर दैट यू होप टू हियर इन द न्यू ईयर? यू आर सिटिंग फर्स्ट, यू हैव टू आंसर फर्स्ट। व्हाट ताज़ा खबर डू आई वांट टू हियर इन द न्यू ईयर? यस, गुड थिंग्स अबाउट द शो, दैट्स अ कॉमन आंसर फॉर एवरीबॉडी। गुड थिंग्स अबाउट द शो ऑफ कोर्स, ऑल्सो व्हाट डू आई वांट टू हियर, दैट्स द ओनली थिंग ऑन माई माइंड राइट नाउ। I can't think about anything else. मुझे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता मैं आज रात को क्या खाने वाला हूँ कि यार मैं कल क्या सुबह खाऊंगा, उसके मेरे को ये पड़ता है कि 6 जनवरी को जब आएगा वो बढ़िया परोसा जाए लोग। श्रिया, नो ऑफ कोर्स आई एग्री, ताज़ा खबर वी वांटेड टू डू वेल, स्टार्ट 2023 विद अ बैंग, बट मैंने काफ़ी टाइम से मतलब मैं मुंबई के बाहर मैंने शूट किया नहीं है, सो आई लव टू film, you know, or just shoot somewhere, maybe outside the country or just somewhere else. I think I haven't done that in a while. So, main Bhayandar to BKC shoot karti hu, to mujhe kahin bahar ja ke abhi karna hai shoot. Yeah, sir.
ताज़ा खबर यही है कि बस आप लोगों ने फिल्मों में और टेलीविजन पे देखा, और अब 2023 से ताज़ा खबर के साथ मैं शुरुआत करूंगा OTT प्लेटफॉर्म की, और उसके बाद मैं OTT पर ज़्यादा काम कर रहा हूं ऑलरेडी, जो एक के बाद एक आना शुरू होगा. सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द ईयर 2023. ताज़ा खबर मैं ये सुनना चाहूँगा कि ताज़ा खबर तो हिट हो, सुपर हिट हो, उसके बाद ताज़ा खबर 2 की भी अनाउंसमेंट जल्दी, और भुवन का भी बर्थडे आ रहा है तो तभी अनाउंस हो जाए भाई. अरे टू सून, टू सून प्रोड्यूसर बोल रहा है, होने दो ना अनाउंस. मेरे हाथ में नहीं, इनके हाथ में. सो इफ यू वुड लाइक टू डिस्क्राइब योर जर्नी टू फेम. इट्स बीन अ रोलर कोस्टर राइड फॉर मी. देयर हैव बीन अप्स, देयर हैव बीन डाउन्स, बट वन थिंग आईड लाइक टू से टू द पीपल हु आर वॉचिंग दिस कि नो मैटर वॉट यू डू, जस्ट डोंट कंपेयर. आप अपनी जर्नी किसी से कंपेयर मत कीजिए. सब अपना कुछ ना कुछ लेके आए हैं, सबकी अपनी जर्नी है. आप ये मत बोलिए कि उसको ये मिल गया तो मेरे को क्यों नहीं मिला, मैं भी तो वही करता हूँ. वो नहीं हो सकता. आपको जो मिलेगा वो आपको आज भी मिल सकता है, आपको कल भी मिल सकता है, आपको 5 साल बाद भी मिल सकता है, और 2 साल बाद भी मिल सकता है, और 1 घंटे बाद भी मिल सकता है. सो आप बोलना, मेरे को ऐसा लगता है कि लोग कहते हैं कि बोलना आसान है, बट हाँ, इवेंचुअली द पेशेंस इज द की. एंड start loving yourself. We don't love ourselves much. True. And that's a wonderful note to end this interview on. Thank you. Thank you so lovely much. Having you guys. Thank you. And thank best you. Of luck. Thank you so much. Thank you so much. But जाते जाते यही कहेंगे, Disney Plus Hotstar पर ताज़ा खबर 6 January से शुरू हो जाए, तो देखना ना भूलें. Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.